आइए देखते हैं कैसे बनता है बनाना हेयर मास्क। 1 चम्मच सफ़ेद तिल, 1 गुड़हल का फूल, 1 बनाना, 1 चम्मच आंवला पाउडर, 2 चम्मच कोकोनट ऑयल, 1 चम्मच शहद, घर का बना हुआ रोज़ वाटर। सबको ब्लेंड कर लीजिए। 30 मिनट्स के लिए हेयर मास्क को लगा के रखें और वॉश कर दें। थैंक यू।